नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आप देख रहे हैं दोस्तों आज थर्ड शिफ्ट 9 अक्टूबर थर्ड शिफ्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि मैथ से लिए गए हैं। दोस्तों इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। सबसे पहला जो क्वेश्चन है दोस्तों, किसी खेल प्रतियोगिता में एक खिलाड़ी का स्थान ऊपर से 8वां तथा नीचे से 84वां है, तो कुल प्रतियोगी की संख्या क्या थी। दोस्तों इसमें टोटल प्रतियोगी की संख्या ज्ञात करनी है। ठीक है दोस्तों, इसका आंसर आप हमारे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करिए। अगर आपका आंसर सही हो तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में आपका नाम जरूर बताऊंगा कि आपने आंसर सही दिया है या गलत दिया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि एक विद्यालय में 850 छात्र हैं, इनमें 44% मुस्लिम, 28% हिंदू तथा 10% सिख और शेष अन्य समुदाय के हैं, तो अन्य समुदायों के में कितने छात्र हैं। तो ठीक है, तो अन्य समुदायों के छात्रों की संख्या ज्ञात करनी है दोस्तों। तो इसका आंसर आप हमारे कमेंट्स बॉक्स में जरूर कमेंट्स करिएगा। ठीक है दोस्तों, अगर आप एग्जाम देने जा रहे हैं ग्रुप डी का, ठीक है ना, तो आपसे ये क्वेश्चन आना जरूरी है। ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन का पैटर्न दोस्तों इसी तरह आ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि 3 वर्ष बाद 6% वर्ष की दर से 5760 रुपए की राशि पर साधारण ब्याज की राशि कितनी होगी। तो इसमें साधारण ब्याज की राशि ज्ञात करनी है दोस्तों। इसमें इसका आप आंसर जरूर बताइए दोस्तों, कमेंट्स बॉक्स में कमेंट जरूर करिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किसी संख्या का 35% मिलाने पर यानी कि मिलने पर उस संख्या को किससे गुणा किया जाना चाहिए। ठीक है, तो आप इसका आंसर जरूर बताइएगा दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि यदि किसी वस्तु को 200% के लाभ से बेचा जाता है तो इसके क्रय मूल्य का इसके विक्रय मूल्य से अनुपात होगा, तो कितना अनुपात होगा। ठीक है, तो आप इसका जवाब हमारे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करिए दोस्तों। अगर आपका आंसर सही हुआ तो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपका नाम जरूर बताऊंगा किन किन लोगों ने सही आंसर दिए हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि यदि किसी वस्तु को क्रय मूल्य तथा विक्रय मूल्य 10:11 है के अनुपात में है तो लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो नेक्स्ट आता है दोस्तों, कितने वर्षों में 12% वार्षिक दर से 3000 रुपये का साधारण ब्याज 1080 रुपये हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसमें से कुछ ट्रिग्नोमेट्री से भी क्वेश्चन पूछे गए थे। ठीक है ना, तो उनसे भी आप देख लीजिएगा। और औसत से भी बहुत सारे क्वेश्चन और बॉडोमॉस नियम से भी दोस्तों बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए थे। एक या दो क्वेश्चन तो हर एग्जाम में पूछे जा रहे हैं बॉडोमॉस नियम से, ट्रिग्नोमेट्री से, है ना। और जो भी क्वेश्चन मिले प्रॉफिट एंड लॉस और औसत के बारे में तो मैंने बता ही दिया आपको। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए अगर आप नए आए हों। ठीक है दोस्तों, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, जय हिंद जय भारत।